बीटी लेने वाले हैं। इसके ये लास्ट कुछ कर रहे हैं मेरा, देख सकते हो। फ्रजिटा के मारने का बाद खत्म। इसके बाद बीटी लेने वाले हैं। मच्चा मच्चा सिन टका डब डम डम सिन टका डब डम सिन टका डब बच्चा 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 बच्चा। अरे यार मच्चा बच्चा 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 ऐड खत्म। ऐड कुछ अल्लाह फाइनली। इसके बाद 2 मिलियन मनी दे देंगे, इसके बाद मिल जाएगा। और कोई बात नहीं, मैं आइकन सब 2 मिलियन मनी तो मेरे लिए हलवा है। मैं 2x मास्टर एंड 2x मनी का ऐसा लिया है क्या? एक काज के लिए तो ले आओ ना। वो इधर एंड वही बोला पे में 3 मिलियन मनी। ओके ले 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 ले, कोई बात नहीं। ये हो गया से बीट। भाई ये क्या हुआ समझा नहीं ब्रो। यो ब्रो इसका भाई इसका स्पीड ज़्यादा हो जाता है ना। एंड तुम्हारा भाई के पास 4.2 मिलियन मनी है। 30 पे जाके बिफोर करेगा भाई इसका, क्यों मैंने शार्क रेस बिफोर किया है ना, तो ह्यूमन रेस बिफोर करेगा आज। बट आज क्या बोल रहा हूँ भाई, मेरा 11 देख लो। चलो न्यू को अगेन अनलॉक करते हैं, हॉट एंड कोल्ड। इसके बाद न्यू को अनलॉक करेंगे। ये बेबी न्यू क्वेस्ट 25 हाँ 25 में न्यू क्वेस्ट अनलॉक होगा। इसके बाद ओए मुझे थोड़ा सा ऐसा क्यों लग रहा था। ओ इसको मारने के बाद हो जाएगा। इसके बाद न्यू क्वेस्ट अनलॉक होगा 1007 हाँ 1175 11 में ये मचा एंड खत्म। मैं न्यू क्वेस्ट अनलॉक करूँगा रात का 10 PM बाजने से पहले। 5 मिलियन मनी करेगा आज अगेन से। हाँ बोलो क्या अगेन से। हाँ ये मुझे लैगी सर्वर मिल गया। लैगी सर्वर मिल गया मुझे। ये बच्चा
अबे साले बा ह्यूमन बिफोर करेंगे मतलब आदि मानो ह्यूमन बिफोर बाद में बड़ा बहुत ज़्यादा कम है मेरा कल कैसे एग्जाम दूंगा बोलो बेटा लेता हूँ शार्कमैन बाय करेंगे 1250 हाँ चलो 1250 में शार्कमैन ये अच्छा है কি এগুলা আরে রাখা দাও আমার কাছে দুটো ডায়েরি না একটা ঢুকাইছি नाइन को मारना है नहीं इसको मारेंगे इजी है ओ बहुत भाई इधर करने करो मैक्स मिलने कर लो गिर उसको टॉन सुवन का ग्लासेस ले लो बहुत अच्छा होगा मैं तो अभी मुझे अभी मिला नहीं बट आई होप मिल जाए उससे गार्डनिंग मतलब थर्ड सेकेंड का बेस्ट आइटम है एंड थर्ड में ऑलवेज गाइस पे स्कार्फ बच्चे जानते हैं पे स्कार्फ कितना अच्छा है थर्ड का इसको मैं देखते वाला हूँ कितना आई होप 5 बिलियन मनी हो जाए थोड़ा सा दुख तो कम हो जाए 2 मिलियन का लॉस हो गया मेरा 1 2 3 लगा देता हूँ 1 2 3 2 ऑडिट मैंने अभी प्लेयर को तो देखा ही देखो ओ इसको बोलते हैं प्लीज LALORAI रेड प्लीज लोडेड ओके यू होस्ट ओके ओके इसके बाद एक है 1000 हो जाएगा बात कोई बात नहीं रेड कर लेगा ऐसे अबे आजा
भाई आजा। ये तो अलग है भाई, माउंटेन का प्लेयर है। 28 मिलियन माउंटेन प्लेयर है। आजा आजा आजा। नहीं क्या कोई गलत है? ए आजा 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 आजा। अरे यार मुझे इधर भाई, तू मुझे इधर। अबे मेरे को हेलो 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 हेलो। उसको दौड़, उसको दौड़, उसको दौड़, मुझे छोड़ो भाई, मेरा एचपी बहुत लो है। अच्छा हेल्थ रिजल्ट नहीं कर रहे। आजा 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 आजा। नहीं इनफ टू डैमेज नहीं किया है हम लोग। अब आजा, हो गया ना 2000 एचपी। आजा आजा वाह वाह वाह। यार मान यार मान यार मान यार मान। ओए फक छाती का, फक मार छाती का, फक मार छाती का, फक मार। डिफीट जल्दी हो जाओ, जल्दी मत जा। हाँ तू क्या अरे बाप रे। 3 2 1 फोन को। को मैं डैमेज देता हूँ। को प्लीज प्लीज मुझे पकड़, प्लीज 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 प्लीज। आई गॉट इट। यार भाई साहब यस। Yeah, bro. Bro, damn. Yeah. Yes. Okay, guys, bye bye.